संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर है आपका संवैधानिक उपचार के अधिकारों को। 14वां क्वेश्चन है आपका संविधान की कुंजी किसे कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर है आपका प्रस्तावना को। 15वां क्वेश्चन है आपका संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष समाजवादी शब्द किस संविधान के संशोधन के अंतर्गत जोड़ा गया था? इसका सही उत्तर है आपका 42वां संशोधन। 16वां क्वेश्चन है आपका भारतीय संविधान को अंगीकृत कब किया गया था? तो इसका सही उत्तर है आपका 26 नवंबर 1949 को। ये आपका अगला क्वेश्चन है भारतीय संविधान को पूर्ण रूप से लागू कब किया गया था? तो इसका सही उत्तर है आपका डी